शहरी दूध मांग रही है, देखो बोतल से दूध। दाओ अपनी बोतल लेके आओ। कहाँ है बोतल? कहाँ है? चलो बोतल कहाँ है आपकी? बोतल बोतल ढूंढो, ढूंढो बोतल। बोतल कहाँ पे? दिखाओ बोतल, दिखाओ बोतल, दिखाओ अपनी। कहाँ बोतल? बोतल कहाँ रखी है? धो के रखी थी मैंने यहाँ उल्टी करके। ये देखो बोतल, ये रही बोतल। अब इसमें ये देखो, ये हाल देखो इसका। अब इसमें दूध डालो, कहती है कि दूध पीऊंगी। और ज़्यादा बच्ची बन रही है तू, बच्ची बनती है। ये बोतल रख दी मैंने यहाँ पे, इधर। ये रही, इसमें दूध डालेंगे। ऐसे कैसे पीती है तू? बड़ी हो गई बाबू, मैं जा रहा हूँ। चारू बड़ी हो गई, अब दूध दूध